जय श्री कृष्णा। जब यह संपूर्ण सृष्टि बार बार उत्पन्न होती है और फिर विनाश को प्राप्त होती है, तब भी एक ऐसा तत्व है जो कभी नहीं नष्ट होता। वह न समय के अधीन है, न सृष्टि के चक्र से बंधा है। वह अविनाशी, अचल और सनातन है। उसी रहस्यमय, दिव्य और शाश्वत सत्य की झलक देता है श्रीमद् भगवत गीता का अध्याय 8 श्लोक 20। परस्तस्मात्तु भावोनयो व्यक्तो व्यक्तात् सनातन यस सर्वेषु भूतेषु नश्यत्सु न विनश्यति। उस आदर्श से भी परे एक अन्य सनातन परम तत्व है जो सभी प्राणियों के नष्ट हो जाने पर भी नष्ट नहीं होता। अर्थात हमारी यह भौतिक दुनिया समय के साथ नष्ट हो जाती है, लेकिन एक ऐसी दिव्य अवस्था भी है जो हमेशा बनी रहती है। यह भगवान का परम सत्य है जो कभी नष्ट नहीं होता। अर्थात ईश्वर का धाम अनंत और अविनाशी है, जहाँ पहुंचकर जीव फिर से जन्म मरण के चक्र में नहीं आता। इस श्लोक को हम एक कहानी के द्वारा अच्छे से समझ सकते हैं। इस कहानी का नाम है दीप जो नहीं बुझा। किसी गांव के एक कोने में एक बूढ़ा दिए बनाने वाला हरि नाम का काका रहता था। वह हर साल कार्तिक पूर्णिमा पर 108 मिट्टी के दिए बनाकर मंदिर में चढ़ाता था। एक बार गांव में जबरदस्त बाढ़ आ गई। लोग अपने घर, जानवर, सामान छोड़कर भाग रहे थे। हरि काका भी अपना सब कुछ खो चुका था, मिट्टी, घर, चाक, लेकिन एक छोटा सा दिया वह अपने साथ लेकर निकला। कुछ लोगों ने यह सब देखा और उसका मजाक उड़ाने लगे। इस समय इस छोटे से दिए का क्या करोगे काका? अब तो अंधेरा ही है हर जगह। हरि काका मुस्कुराए और बोले, सब कुछ बह गया, लेकिन जिसे मैं सच मानता हूँ अब भी मेरे पास है। ये दिया प्रकाश का प्रतीक है जिसे कोई बहा नहीं सकता, बाढ़ बहा नहीं सकती। ये मुझे याद दिलाता है कि जो नज़र आता है वो नासवान है, लेकिन एक परम सत्य जो कभी नहीं मिटता, वो प्रकाश जो आत्मा में बसता है। उस रात हरि काका ने वह दिया मंदिर के टूटे हुए शिखर के नीचे रख दिया। आश्चर्य की बात यह थी कि रात भर बारिश और तूफान के बीच भी वो दिया नहीं बुझा। लोगों ने सुबह देखा और आश्चर्य में पड़ गए। कुछ ने उसे चमत्कार माना और कुछ ने श्रद्धा। पर हरि काका ने बस एक ही बात कही, जैसे यह दिया नहीं बुझा वैसे ही आत्मा भी नहीं बुझती। जो शरीर, घर, संसार सब बह सकता है, पर हमारे भीतर का प्रकाश, चेतना, परम सत्य है, वह न कभी पैदा होता है न कभी मरता है। हमारे साथ गीता ज्ञान की खोज में जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।